वीडियो एडिटिंग, गेमिंग, कोडिंग सब कर सकते हो इस पीसी के अंदर। आज हम लोग बिल्ड करने वाले हैं 10,000 के बजट के अंदर एक पीसी। आज इस वीडियो में मैं आपको सजेस्ट करूंगा बेस्ट कंपोनेंट उस पीसी को बिल्ड करने के लिए। आप ये सारे पार्ट्स ऑफलाइन भी खरीद सकते हो, ऑनलाइन भी खरीद सकते हो। अगर आप ये पार्ट ऑनलाइन खरीद रहे हो तो आप मंगवाने के बाद किसी भी शॉप पर जाके कंप्यूटर की वहाँ पे 200 रुपए देकर आप यहाँ पर अपने पूरे कंप्यूटर को असेंबल करवा सकते हो। और अगर खुद असेंबल करना है तो बहुत अच्छी बात है। आज की इस वीडियो को हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। जो पहला पार्ट हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं वो है मदरबोर्ड। चलिए अब बात कर लेते हैं मदरबोर्ड के बारे में। हम लोग यहाँ पे जो मदरबोर्ड यूज करने वाले हैं वो है H61 मदरबोर्ड। ये मदरबोर्ड जेब्रॉनिक्स का भी आता है और अदर कंपनीज का भी आता है। फिलहाल हम जो यूज कर रहे हैं वो है जेब्रॉनिक्स का H61 मदरबोर्ड। फ्लिपकार्ट के ऊपर ये मदरबोर्ड हमें मिलता है लगभग 1100 की प्राइस रेंज में और इसके अंदर आपको NVMe स्लॉट भी देखने को मिलेगा। और सबसे अच्छी बात है आपको इस मदरबोर्ड के साथ 2 साल की वारंटी भी मिलेगी। तो ये होगी मदरबोर्ड की बात। अब बात कर लेते हैं हम लोग प्रोसेसर के बारे में। प्रोसेसर जो हम यहाँ पे यूज करने वाले हैं वो है इंटेल का i5-3570 प्रोसेसर, जिसे हम थर्ड जनरेशन के नाम से भी जानते हैं। 3570 के साथ एक कोर प्रोसेसर मार्केट में आता है जिसे कहते हैं 3470। दोनों की प्राइस लगभग सेम है, बट दोनों की परफॉर्मेंस में बहुत ज्यादा डिफरेंस है। तो मैं तो आपको सजेस्ट करूंगा कि आप 3570 प्रोसेसर। ये प्रोसेसर 3.4 गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड के साथ में आता है, जिसमें आपको 4 कोर और 4 थ्रेड देखने को मिलती है। फ्लिपकार्ट के ऊपर ये प्रोसेसर मिलता है लगभग 1500 रुपए के आसपास। एक डाउट मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ये एक रीफर्बिश प्रोसेसर है क्योंकि इंटेल ने इस प्रोसेसर को बनाना डिसकंटिन्यू कर दिया है। क्योंकि प्रोसेसर कभी भी ख़राब नहीं होता है। प्रोसेसर बहुत ही रेयर कंडीशन में ख़राब होता है, जैसे कि आपने उसमें थर्मल पेस्ट का सही से यूज़ ना किया हो, या फिर CPU से हीट निकल ना पा रही हो, या फिर पावर सप्लाई का मदरबोर्ड में ज़्यादा आ जाना, तभी एक प्रोसेसर ख़राब होता है। तो अगर आपके मन में अगर कोई भी शंका है इस प्रोसेसर को लेकर तो आप बेफिक्र हो जाइए। अब बात कर लेते हैं हम लोग रैम के बारे में। ये हमारा बजट पीसी होने वाला है, इसकी वजह से हम यहाँ पर 8GB रैम यूज कर रहे हैं DDR3, जिसकी स्पीड होने वाली है लगभग 1600 मेगाहर्ट्ज। Amazon फ्लिपकार्ट के ऊपर आपको एक किट देखने को मिलेगी जिसमें आपको रैम प्रोसेसर सब एक साथ ही मिल रहा होगा। अगर आप सोच रहे हो उसको ही खरीद लेता हूँ, अलग अलग सामान लेने से बेटर है, तो आप बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। इस किट के अंदर सारे सामान कुछ ना कुछ डिफेक्टेड ही होती हैं। हो सकता है मदरबोर्ड आपका खराब हो, फैन खराब हो या फिर रैम खराब हो। इससे अच्छा है कि आप सारी चीजें अलग अलग ही। हम लोग यहाँ पे कंसिस्टेंट 8GB रैम DDR3 यूज़ कर रहे हैं, जिसमें आपको 3 साल की वारंटी भी देखने को मिलती है और इसकी प्राइस है लगभग 570 रुपये। ये बात होगी रैम के बारे में। अब बात कर लेते हैं CPU फैन या प्रोसेसर फैन के बारे में। ये फैन आपको लगभग 250 से 300 के बजट में आपको देखने को मिलेगा। और फैन में भी आपको और सस्ता देखने को मिल जाए। आप किसी भी कंपनी का फैन ले सकते हो, कोई भी स्पेसिफिक मैं आपको नहीं बता रहा हूँ। इसके बाद आप सबसे मेन चीज की बात करते हैं स्टोरेज डिवाइस के बारे में। तो हम लोग यहाँ पे यूज करने वाले हैं NVMe। इसको सबसे फास्टेस्ट SSD मानी जाती है और हम लोग यहाँ पे जो यूज कर रहे हैं वो है 512GB के SSD। इसकी रीड स्पीड है लगभग 540 MB पर सेकेंड और राइट स्पीड है 450 MB पर सेकेंड। ये वाली SSD 5 साल की वारंटी के साथ में आती है और ये अमेज़ॉन के ऊपर आपको लगभग 2380 रुपये की देखने को मिल जाएगी। ये स्टोरेज डिवाइस की भी बात होगी। अब बात कर लेते हैं हम लोग पावर सप्लाई के बारे में। पावर सप्लाई जो हम यूज करने वाले हैं वो है फ्रंटेक की 450 वाट की पावर सप्लाई। काफी सारे लोग बोलेंगे महंगी पावर सप्लाई ले लो या फिर इससे बेटर पावर सप्लाई भी आती है, ये बेकार होती है, खराब हो जाती है। तो काफी सारे लोगों को मैंने ये पावर सप्लाई यूज करते हुए देखा है और काफी सारे लोग मेरे जानने वाले यूज भी करते हैं और मैं खुद ही इसको पर्सनली यूज करता हूँ। मुझे कोई भी प्रॉब्लम अभी तक की देखने को नहीं मिली है पावर सप्लाई रिलेटेड। हैवी टास्क भी मैंने यहाँ पे कर देख लिए हैं, कोई भी तरह की दिक्कत नहीं होने वाली। तो आप एकदम बेफिक्र हो जाइए। ये वाली पावर सप्लाई आपको अमेज़ॉन के ऊपर लगभग 509 रुपये की देखने को मिलेगी। ये हमारा बजट पीसी होने वाला है। इसकी वजह से हम यहाँ पर जो कैबिनेट यूज कर रहे हैं वो है मेटेलिक कैबिनेट। इसकी प्राइस लगभग आपको मार्केट में ऑफलाइन अगर खरीदोगे 500 रुपये के आसपास मिल जाएगा और ऑनलाइन आपको 600 से 700 रुपये के आसपास मिल जाएगा। ये ज़्यादा ड्यूरेबल होते हैं कंपैरिजन टू ग्लास वाले कैबिनेट और इससे सस्ते भी आते हैं। हाँ जी, अगर ग्राफिक कार्ड की बात करें तो ग्राफिक कार्ड आप यूज़ कर सकते हो NVIDIA का 1050 Ti या फिर आप AMD का RX 550 भी यूज़ कर सकते हो। ऑफलाइन परचेस करोगे तो आपको 2-2,500 को देखने को मिल जाएगा या फिर ऑनलाइन करोगे तो मे भी अभी तो ये आउट ऑफ स्टॉक चल रहा है और हो सकता है अगर ये ग्राफिक कार्ड अगर आ जाए तो आप इसको ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं। चलिए एक बार टोटल कर लेते हैं, टोटल हमारा कितना खर्चा हो रहा है इस पीसी को बिल्ड करने में। सबसे पहले हम यहाँ पे मदरबोर्ड की बात करते हैं तो ये हमें पड़ रहा है 1100 रुपीज़ का। प्रोसेसर हमें पड़ रहा है 1535 रुपीज़ का। रैम हमें पड़ रही है लगभग 573 रुपीज़ की। CPU फैन हमें पड़ रहा है 291 रुपीज़ का। SSD NVMe M2 हमें पड़ रही है 2380 रुपीज़ की। SMPS हमें पड़ रहा है 500 रुपीज़ का। कैबिनेट हमें पड़ रहा है 700 रुपीज़ का। ग्राफिक कार्ड अगर आप ओल्ड ले रहे हो तो आपको 2500 से लेकर 3000 रुपीज़ का
पड़ जाएगा और टोटल हमारे यहाँ पर आ रहा है 10,068। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना और शेयर करना मत भूलना। मेरा नाम है दिव्यांश, आज की इस वीडियो को एंड करते हैं।